हमारी आईटीआई में ऐसी की चीज़ आ जाती है जो कि सभी स्टूडेंट देखने के बाद सभी की आंखें फटी की फटी रह जाती है। हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आई होप सब बढ़िया हो। ये हमारा CRS सेकेंड जो कि घर जाने की सभी की ये दोनों की प्लानिंग होती है। ये मैडम का बहुत बड़ा चमचा है जो कि आईटीआई पहुँचते ही बोलता है कि सभी स्टूडेंट भाग के चल पड़ते हैं। ये हमारे पिंकू जी है जो कि शॉपिंग कर रहे थे, अपने लिए सूट सलवार मंगा रहे थे, तो अपना फेस ढकने की पूरी तैयारी कर रहे थे। ये कारण तो अब पिंकू जी के इंट्रोडक्शन लेने शुरू हो जाते हैं। इसका नाम है लोकू जी, तो हमारे लोकू जी हैं तो हमारे कैंपस में हेलीकॉप्टर लैंड हो जाता है जो कि देखने के लिए सभी स्टूडेंट बाहर आ जाते हैं। आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है तो भाई का अकाउंट सब्सक्राइब करना ना